हरे कुष्णा फ्रेंड्स किरन स्रसे में आपका स्वागत है तो चलिए आज में बनाने जा रहे हैं गोभी की बजिया जो बहुत ही अच्छी बनती है और खाने में तो बहुत ही सवाधिश्चा और लाजवाब होती है तो इसकी रेस्पी चलिए हम देख लेते हैं इसको बना जब गरम हो जागा तो उसमें डालेंगे पशफूरन जिसको उने बताया था अपने चट्नी में क्या क्या पड़ता है इसके बाद हम डालेंगे ही ही से इसका टिस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा और हमने आपे तीन-चार हरी मिश ले लिया जिसको बारी काट लिया था औ हमों को डाल देंगे इसके बाद हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर वन फौज चम्मच धनिया पाउडर ढलेंगे हम दो चम्मच और इसके बाद ढालेंगे हम कस्मेरी लाल मिर्च colored बहुत अच्छा आता है और हम बस इन ही मसालों से सबजी को बनाएंगे जो वहेदिस बहुत ही लाजवाब बनती है तो इसको क्या करेंगे हम सारे मसाले के साथ इसको मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से चलाएंगे और इसको मिला देंगे चलाते हुए इसके बाद इसमें एक कटुरी ताजी हरीमटर इसमें डाला है जिससे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाता ह इसको डालके हम अच्छी तरह से चला देंगे और इसके बाद इसको हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसको हम कवर कर देंगे तो यह बहुत अच्छी लगती है खाने में मुश्किल लब्कूख हो जाएगे बहुत ही अच्छी सी सांदार सी हमारी गोभी की सब्जी बनके त्यार हो जाएगी तो आप देख सकते हैं तो अभी आपने नोटिस के आपने नमक निये इसमें आट किया है तो इसके बाद इसमें नमक आट करेंगे कि अपने स्वात के नियुक्त तो इसमें नमक आट करेंगे यह लिए यह बहना इसमें नमक डाल दिया अपनी टेस्ट के करेंगे अ से पक चुके तो आप देख सकते हैं कि सब्जी हमारी बिल्कुल हो चुकी है अभी मापको चेक करके दिखा रहे हैं तो अब यह देखिए हमने एक स्पून लिया है इस पर हमने गोभी का टुकड़ा रखा यह देखिए हमने उंगलियों से ऐसे दबाए तो बिल्कुल तरह से हो जाएगा तो हमारी सब्जी बिल्कुल बंके तयार हो जाएगी तो यहां हमने हरी धनिया काटके डाल दिया है इससे टेस्ट और अच्छा हो जाएगा इसके खुजबू बहुत अच्छी आ रही है और इसके बाद थोड़ा सामने यहां पर वन फॉर्ट चमस गरम मसाला एट किया है कि इससे क्या होता है कि थोड़ा सब्जी में खुजबू अच्छी सी आ जाएगी और कोई नहीं अगर नहीं आप डालना चाहते तो मट डालिए तो अब चलिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं तो यह देखिए हमने इसको सर्व कर लिया है और बहुत ही करिए लाइक करिए और आप हमें बताइए कि मारे रेस्पी आपको कैसी लगती है तो मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ हरे कृष्णा रादे रादे